Good evening, friends. I am Dr. Liaquat, your host for tonight. I am here. It's my pleasure to welcome Manoj Dutt a second time, third time actually. He is my brother, my friend. And Manoj Dada has done DHMS from Pratap Chandra Homeopathic Medical College, Kolkata. मेरे को अभी उसका इंट्रोडक्शन याद है, मेरे को पढ़ना नहीं पड़ता है. मनोज दादा आई थिंक फादर और ग्रैंडफादर वाज आल्सो होम्योपैथ. ग्रैंडफादर फादर, हाँ मनोज दास फादर क्लासिकल होम्योपैथ. मनोज दा आल्सो यूज्ड टू प्रैक्टिस क्लासिकल होम्योपैथी, बट वंस हिज सन वाज सफरिंग फ्रॉम फीवर एंड हिज फ्रेंड डॉक्टर अभय कुमार हैड सजेस्टेड हिम टू गिव हायोसेमस एंड देन ही गॉट बेटर बाय माइंड मेथड. Since then, Manoj Dada started traveling to his clinic and, you know, he used to go sit there for 2 hours, then come back to his place and then practice my mind method. So now, since then, Manoj Dada is practicing totally on mind. And you all know in our group of United Mind, also in ASRH group, Manoj Dada presents a case on every Sunday. So Sunday is for Manoj Dada in So since almost 2-3 years, he's presenting a case on every Sunday in our groups. So I'm blessed to introduce my brother, Manoj Jaiswal from Bengal, the beautiful place, Siliguri of West Bengal. So let's welcome Manoj Da with a round of applause. And I will not take more of your time. Friends, sab log apna apna phone unmute karke taaliyan bajaiye to mujhe thoda acha lagega. थैंक यू मनोज दा. और अभी कृपया करके अभी सब लोग अपना अपना फोन म्यूट कर ले और लेट मनोज दा टेक द सर. सभी से एक रिक्वेस्ट ऐसा रहेगा कि अपना स्पीकर म्यूट कर लीजिए. जब आपको सवाल पूछना है, जब मनोज दा बोलेंगे तब आप सवाल पूछिए. तो इंटरेक्टिव सेशन रहेगा. ही इज ऑलवेज अ पर्सन who talks with the audience and then proceeds further. So, without making much ado, I request Manoj Dutt to start his wonderful session. Thank you, Liaquat, and thank you all the friends of United Mind. This is a wonderful platform where I love to present my case and learn a lot from my cases too. This is such a nice platform. So today just I am directly starting my first case, and it's a very small case. This is a case of a young lady came in for the treatment of pemphigus on the palm. Just a minute. No. Sorry. This is a case of a 45 years lady. This patient was referred and brought to me by the wife of a homeopathic doctor of a nearby hill area. That doctor is also a forest officer. The patient greeted me after being introduced by her friend. It started in Nepali language and her friend translated it to him. So that lady does not know Nepali. Sorry, that I do not know Nepali, and that lady does not know Hindi. So my friend's wife, that is a homeopathic doctor's wife, she was translating it to the Hindi. So patient said me, मुझे 3-4 महीने से कमर में और पाँव में बहुत दर्द होता है. विशेषकर बाई तरफ. बाएं पांव का भरोसा नहीं कर सकते. इतना दर्द होता है कि बाएं पांव में उसे भरोसा नहीं होता. उसे लगता है वो गिर जाएगी. चलने से गिर जाने का डर रहता है और दर्द हर वक्त बना रहता है. ऐसा नहीं मैं कब तक रहता था, पूछा था. दर्द हर वक्त बना रहता है. अकेले रहते हो, कुछ हो जाए तो कोई देखने वाला भी नहीं है. तो बेसिकली वो पहाड़ पे रहते हैं और थोड़ा सा फॉरेस्ट एरिया, इंटीरियर एरिया है.
तो मैंने पूछा कि क्यों बच्चे नहीं है, चलो हस्बैंड काम पे जाते बच्चे तो होंगे। तो जैसे ही मैंने ये क्वेश्चन पूछा उसके आंखों में थोड़े से आंसू आ गए, लेकिन उसे गिरने नहीं दिया, तुरंत उसे विप आउट कर दिया। तो पेशेंट ने कहा मुझे कोई बच्चे नहीं है। एक बच्चा हुआ था 12 साल पहले, हाई प्रेशर के कारण से गुजर गया, उसी का टेंशन रहता है। हस्बैंड सर्विसमैन है, वो घर से बाहर चले जाते हैं, यूजुअली काम के सिलसिले में उनको बाहर आना पड़ता है, तो घर में कोई भी दिखने वाला नहीं होता, अकेले रहना पड़ता, तो अकेला घर उसे काटने को दौड़ता है। तो इस कारण जो है, और हस्बैंड को कई बार कहा उन्होंने कि कोई बच्चे गोद ले ले, तो लेकिन हस्बैंड गोद लेने के लिए राजी नहीं। हस्बैंड बच्चे अडॉप्ट नहीं करना चाहते, वह मुझे समय भी नहीं देते। तो एक तो बच्चे भी नहीं ले रहे हैं तो अकेला कैसे करते। अच्छा आने के बाद उसको थोड़ा टाइम देंगे, थोड़ा बातचीत करेंगे, वो भी नहीं करते हैं। बाहर के लोगों को वक्त देते हैं, बाहर के लोगों के पास उनके पास टाइम है। चलो उनका उनके हस्बैंड जो है कुछ राजनीति से भी जुड़े हुए हैं, तो इस कारण से बाहर के लोगों से उनका मिलना जुलना काफी रहता है, इस कारण घर में समय भी नहीं दे पाते हैं। तो वो उसकी शिकायत भी कर रही है, बोल रही है कभी कभी तो मन करता है उन्हें घर से बाहर ही निकाल दो। और यह कहकर वो हंसने लगी और थोड़ी शर्मा गई। तो उनके जो अटेंडेंट थे, जो उनके साथ आई थी होमवर्क डॉक्टर की वाइफ, उन्होंने बोला कि डॉक्टर यदि यह किसी को प्यार करती है तो जी जान से प्यार करती है, और नफरत करती है तो जी जान से नफरत करती है। मैं पूछा कि आपको सफाई, क्योंकि मैं कुछ रेमेडी तक पहुंच रहा था थोड़ा सा, मुझे लगा कि शायद ये क्वेश्चन करके मैं थोड़ा सा देखूं क्या मैच करता है, तो सफाई बहुत ज्यादा पसंद है क्या। तो अटेंड उसके पहले इसके पेशेंट बोले, पेशेंट से पहले अटेंडेंट खुद कहा कि एक्सेसिव पसंद है, बहुत ज्यादा पसंद है, सारा दिन साफ सफाई करती रहती। तो मैंने इसे एल एम पोटेंसी में दवाई दी रोज एक बार करके 30 दिनों के लिए। तो एग्जैक्टली आफ्टर 30 डेज सी केम टू मी, उसने बताया और घुटने में हल्का दर्द है, पहले से काफी कम। मैंने 0/2 दिया इसके बाद फॉर 30 डेज एल एम पोटेंसी में। फिर मेरे पास वो 15/11 को आई कि काफी आराम हो गया है, ड्राई स्किन, स्किन में खुजली आ रही है 3-4 महीनों से। तो मैंने 0/3 फिर 1 महीने के बाद 1 महीने के लिए दे दिया। तो 11/12 को फिर से हुआ, 2018 की बात है। तो उसने बताया कोई भी इचिंग नहीं है, कोई बैक पेन नहीं है, थोड़ा सा इरप्शन थाई के ऊपर हल्का सा इरप्शन प्रेजेंट है, बाकी कोई तकलीफ नहीं है। मैंने उसे फिर LM4 दिया फर्दर 30 डेज के लिए। तो फिर मेरे जनवरी में आई 6 तारीख को, बोले कि कोई तकलीफ अब नहीं बची है। 2022 में आई, सॉरी वो 2 साल के बाद, उसके बाद कोई कनेक्शन नहीं था, क्या हुआ नहीं हुआ। तो जब वो 2022 में मैकोट्स के लिए आई, उसके चिक्स पे मैकोट हो गए थे, उसके लिए जब आई तो मैंने उसके पूछा कि भाई क्या हुआ था, पहले कैसा है, बाकी प्रॉब्लम कैसी। बोले वो तो ठीक हो गया, जो लास्ट दवाई लिया था वो भी शायद पूरा नहीं खाया उसने, उसी में कंप्लीट हो गया। तो दिस वॉज द केस। तो क्या मेडिसिन हो सकती है, क्या फिक्स हो सकते हैं इसके, एनालिसिस, मेडिसिन क्या होगी बाद में, एनालिसिस क्या होगा इसको हम लोग थोड़ा समझते हैं इस पेशेंट को। एनीवन? Yes, friends. Now, come on. You can talk to them. Sir, can I speak? Yes. Sir, I think she is sepia, fastidious, aversion to husband. Pardon? Fastidious. Okay.
Why fastidious? Cleanliness, mania. Aversion to husband. Aversion to husband. Yes, sir. Oh, just a minute. किसी को कुछ बोलना है इसमें? सर उसको साफ सफाई का बहुत ज्यादा शौक है और हाँ, साफ सफाई का बहुत ज्यादा, टाइडी ले सकते हैं, साफ सफाई ज्यादा पसंद है एंड क्लीनलीनेस पसंद नहीं है उसको, टाइडी ना। और सेकंड बच्चों के लिए बहुत ये हो रही है, एडॉप्ट करना है, ये करना है, बच्चा मर गया तो शी वांट्स बेबी। Yes, he wants baby. Yes. Excuse me, sir. Yes, sir. Good evening, Hello. Sir. Hello, good evening. हाँ सर, ये लड़की का मेन कंसर्न है कि इसको बच्चा नहीं है, मतलब डिल्यूजन, वो अलोन फील कर रही है, हस्बैंड भी है जो ध्यान नहीं दे रहे उसके पास, ये सबसे इसका मेन कंसर्न है। मैंने कुछ रूब्रिक लिया सर, डिल्यूजन निग्लेक्टेड शी इज, डिल्यूजन अलोन ही, एलिमेंट फ्रॉम एम्ब्रासमेंट, क्लीनलीनेस मैनिया एंड वीपिंग कंट्रोल। वीपिंग कंट्रोल, वेरी नाइस। ओके सर, इतना ही, नहीं पहुंच पाई हूँ, बस मैंने ये एनालाइज किया। कोई बात नहीं, एनालिसिस जो है वो सही होनी चाहिए, मेडिसिन तो धीरे धीरे आ जाएगी। सबसे पहले आपने एनालिसिस बहुत अच्छा किया, थैंक यू, बहुत बढ़िया एनालिसिस। हेलो सर। हाँ हेलो। हाँ सर, मैं बोलू सर? हाँ बोलिए। सर मुझे लगता है इसको ज्यादा एंग्जाइटी चिल्ड्रन अबाउट है, और डेल्यूजन अलोन और निग्लेक्टेड फीलिंग है उसके ऊपर, और फास्टिडियस है ये, क्लीनलीनेस मेनिया, और उसको स्टार्ट में जो फियर है फॉलिंग का, और वीपिंग कंट्रोल है। रेमेडी तक नहीं पहुंचा सर, लेकिन ये मुझे रूब्रिक लग रहे। ठीक है, बहुत अच्छा। अच्छा मनोज दा, तुमने सुना क्या ये संतोष ने शुरू कैसे किया? हेलो सर, और हेलो बोलने के बाद में तूने हेलो बोला, तो बोलता सर मैं बोलू सर भाई तू बोल। हेलो, हाय संतोष। हाँ सर, अपने दोस्त है, बहुत अच्छा प्रैक्टिस है इसका संतोष का। नहीं सर, वो क्या होता है डिस्टेंस की वजह से आवाज थोड़ा लेट आता है। अच्छा अच्छा, ओके। हेलो। हाँ हेलो, गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग सर, वेनिला का फील आ रहा है सर। वेरी नाइस, कैसे वेनिला के बहुत, हाँ वेनिला हो सकती है सर, एक्चुअली एक हेल्पलेस फीलिंग, हेल्पलेसनेस फीलिंग आ रही है, और क्लीनलीनेस मनिया में सर, हेल्पलेसनेस फीलिंग। हाँ हेल्पलेसनेस सर। दूसरा सर ये उस पर भी है, क्या नाम है, डेल्यूजन अलोन बीइंग, डेल्यूजन अलोन बीइंग, और क्लीनिंग और क्लीनलीनेस मैनिया फॉर। अरे अरे आप म्यूट हो गए शायद से, सॉरी, वो जो क्लीनलीनेस मैनिया फॉर। ठीक है, चलिए एक केस और बता। अच्छा, और किसी को कुछ बोलना है या दूसरा केस बोल? अनुष्का आपका फोन म्यूट करो बेटा आपके। हाँ सर नमस्ते। हेलो। हाँ हेलो। हाँ सर नमस्ते।
नमस्ते सर, इसमें ना मेन जो फीलिंग मुझे आ रही है कि कुछ हो जाएगा तो कोई देखने वाला भी नहीं है, बच्चा उसको इसलिए चाहिए ताकि उसकी ना देखभाल हो सके अगर कुछ हो जाए तो, कैरी डिजायर टू बी कैरीड, और सर नेग्लेक्टेड फीलिंग तो है ही, ये दो चीजें ज्यादा लग रही हैं सर, और डिलीजन इंजरीज बीइंग इंजर्ड जैसे लगातार कंप्लेंट बनी हुई है, एलोन एग्रावेट्स और सर क्लिनिलेस मेनिया फोर, ये सब चीजें लग रही हैं सर। मैं डिलीजन एलोन बीइंग एंड क्लिनिलेस मेनिया फोर, यस, मेडिसिन आपके हिसाब से क्या आ सकती है सर? मेडिसिन का तो पता नहीं। कौन कौन था ये मनोज दा, कौन बोल रहा है? सर मैं आर्यन बोल रहा हूँ, आर्यन। आर्यन आर्यन एक बात बता, मतलब कोई देखने वाला चाहिए, कोई देखने वाला नहीं रहेगा, इसके लिए तुमने क्या रूल किया सर? कैरी डिजायर टू बी कैरीड, कैसे सर? देखभाल होनी चाहिए ना बच्चे के द्वारा, बच्चा तो देखभाल के लिए चाहती है ना वो सब, उसके लिए कैरेट डिजायर कैसे लेगा बेटा? कोई देखभाल करने वाला रहेगा। अच्छा मतलब वो खुद की देखभाल नहीं करेगा तो कोई और उसकी देखभाल करेगा। अच्छा इस तरीके से क्या मनोज दा, ये नया एंगल है देख। हाँ देखभाल करने वाला कोई होना चाहिए। आर्यन पे को कैसे ये लॉजिक मिला बेटा, थोड़ा एक्सप्लेन कर सकता है सर? आपसे तो सीखा है सब, आप ही तो बता दे सारे लॉजिक। तो बेटा देखभाल करने वाला देखभाल करने को यह रहेगा कि फियर ऑफ बीइंग नेग्लेक्टेड सर, कैरिड ही होता है बुढ़ापे में देखभाल करने के लिए कोई चाहिए तो वो तो देखभाल ही कैरिड होता है ना, कैरी होना चाहता है वो तो। अपने से तो कुछ हो नहीं पाएगा ना सर, उससे जब हो गया मान लिया कुछ हो गया और बीमार पड़ गई तो उस समय तो वो कैरी होगा ना सर। अच्छा मुश्किल है लेकिन थोड़ा सा है ना, देखभाल कर रहे हो कोई चीज का मतलब कुछ और भी होता है। मनोज व्हाट यू फील, देखभाल करने वाला कोई होना चाहिए, व्हाट यू फील? मेरे हिसाब से भी कैरी डिजायर यहाँ नहीं होना चाहिए क्योंकि वो उसने उसका कंसर्न उसने बोला ही नहीं है ऐसा कि देखभाल करना चाहिए करने के लिए, ठीक है उसको लेकिन लेकिन होता ना एक खालीपन है जिंदगी में, हस्बैंड चला जाते हैं घर में कोई नहीं, नहीं। मैं क्या पूछ रहा था मनोज सर, ये जो बहुत लोग बोलते हैं ना कि मेरे को मतलब उस वक्त कोई ध्यान देने वाला चाहिए ना, ये उसका कहना है ना कि कोई मुझ पर ध्यान देने वाला चाहिए, somebody should be there to look after, ये तो टू लुक आफ्टर का मतलब कैरेट डिजायर नहीं आएगा अरे कुछ और आएगा। यहाँ तो इसको बच्चे को केयर करना है ना, बच्चे के ऊपर इसको ध्यान देना है तो बच्चा होने से क्या उसे मन भी लगा रहेगा, बच्चा तो सब कुछ चाहिए एग्जैक्टली, बिजी हो तो भी बच्चा चाहिए वो तो बच्चा उसको उसकी एक जरूरत है, कोई भी शादी करते हैं तो बच्चे होने के लिए करते हैं कि चलो बच्चे के उद्देश्य रहता है। अच्छा तो ये बोल रहा है That is natural part of child. लेकिन ये ध्यान देने वाला कोई चाहिए इसके ऊपर हम लास्ट में बात करेंगे, आप लोग सोच के रखो सब लोग। Anxiety future about नहीं नहीं अभी सोच के रखो बोलो बात। ये at the end of the lecture we will talk on this. Okay, let us now focus on Manoj Das case. दादा तेरी second case बता देना तो then they can relate maybe. Second case जो है मैं और एक case बता रहा हूँ, ये दोनों की medicine same है तो यहां से हो सकता है कि आप लोग थोड़ा सा तो ये केस है 69 इयर्स ओल्ड एक पर्सन है तो उसका बेटा जो है मेरे पास दवाई लेने के लिए आता है, नए पेशेंट है तो मेरे ट्रीटमेंट से चूंकि उसको बहुत आराम मिला तो उसने बोला कि डॉक्टर साहब मैं अपने पिताजी को दिखाना चाहता हूं, उनको एक बार लेकर आपके पास आना है तो वो उनको लेकर आए मेरे पास। तो उनको प्रॉब्लम थी कंधे में दर्द था तो 1.5 महीने से कंधे में दर्द हो गया है, वैसे परेशानी कुछ भी नहीं है, तकलीफ होती है पर एडजस्ट कर लेता हूं। तो मैंने पूछा कि किस तरह से एडजस्ट कर लेते हैं तो मूव लगा लेता हूं, थोड़े गर्म सिकाई कर लेते हैं उससे आराम हो जाता है, बाएं अंगूठे में भी दर्द हो रहा है, वैसे
दाहिने में भी है पर कम है, 8 महीने से चल रहा है। तो मैंने बोला जब अंगूठे में दर्द है तो आपका काम करने में दिक्कत होती होगी, आपको परेशानी होगी। तो बेटे ने इंटरवीन किया, बोले कि नहीं डॉक्टर साहब, ये ज्यादातर अपना काम खुद ही करते हैं, मम्मी को थोड़ी परेशानी है तो यह सुबह उठकर अपनी चाय बना लेते हैं, सब्जियां भी काट देते हैं, सब्जी वब्जी काट के रख के घूम फिर के आएंगे और नाश्ता वास्ता बना के तैयार करके खा लेंगे। बस दोपहर का खाना उनके मिसेज बनाते, मम्मी बनाती है। इनको बचपन से ही सारा काम खुद करने की आदत है। तो मैंने पूछा इनका नेचर कैसा है, तो बेटे ने कहा कि अभी तो बहुत अच्छा है, पहले तो भयंकर गुस्सा आता था। तो उसने एक इंसिडेंट बताया कि जब मैं 16 साल का था तो एक बार किसी बात पर गुस्सा होकर उन्होंने उसे एक चाटा मारा था कस के। वो इतनी जोर से था कि उसका चश्मा दूर जाकर गिरा और वो भी उलट गया, लेकिन अभी जो है बहुत कम हो गया है, समय के साथ गुस्सा खत्म ही हो गया है। तो लेकिन अभी इनका नेचर कैसा है, तो मैंने अभी इनका नेचर बहुत धार्मिक हो गया है। लेकिन ये कोई भी गलत बात बर्दाश्त नहीं कर सकते, इनसे कोई गलत को सही नहीं बुलवा सकता और बहुत धार्मिक भी है। अभी एक एकल महाराज हैं जो क्या करते हैं, वो जो दलित समाज के जो लोग हैं उनमें काम करते हैं, तो अभी एकल महाराज का कथा करवा रहे हैं, दूसरों की हेल्प करते रहते हैं। ये आदिवासी एरिया में काम करते हैं, आदिवासी लोगों का जैसे जीवन रहन सहन बहुत ही दयनीय कंडीशन होती है, तो वो एक बार एकल महाराज के संपर्क में आने के बाद जब उन्होंने देखा तो उन्हें लगा कि इनको तो ठीक रखना चाहिए, इनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता है, तो इसके लिए वो उससे जुड़ गए और उन्होंने स्वामी जी से कहा कि आप मुझे हमेशा अपने चरणों में रखिएगा, अपने से दूर मत कीजिएगा। उनको ये संस्था इतनी पसंद आई, जब भी वो आते हैं तो प्राय धर्म करके अपने मंडला हट के पेंस अंदर रख, तेरा सीजर हटा, तो ये एक संस्था में संस्था चलाते हैं, तो संस्था के अंदर बहुत सारे कार्य जो करने होते हैं, तो कई बार ये इन्होंने बताया कि इनके जेब से भले ही रुपया चला जाए, संस्था का एक पैसा भी इनके जेब में नहीं रख सकते, वसूलों के एकदम पक्के हैं, नियम बना रखा है कि बेचा हुआ सामान वापस नहीं लेना, तो किसी भी कीमत पर वापस नहीं लेते। एक्चुअली इनका हार्डवेयर का बिजनेस है, तो उसमें बहुत सारी मशीनरीज होती है, अलग अलग गाड़ियों के पार्ट्स होते हैं, तो वो ये बोल देते हैं कि जो भी पार्ट्स लेना है देख समझ के पहले से ले लो, चार बार देख लो, मिस्त्री को दिखा लो, लेकिन एक बार तुमने खरीद लिया तो फिर मैं वापस नहीं लूंगा, भले तुम्हारा वो काम लगे चाहे ना। और ऐसा कितनी बार हुआ है कि यदि नहीं लगाया तो उन्होंने वापस नहीं किया, तो भले वो कस्टमर चला जाए, वो वहां पर अड़ जाते। मैंने पूछा और कुछ, यदि किसी ने पास्ट में इनके साथ कोई बुरा किया हो या इनको कोई तकलीफ दिया हो या धोखा दिया हो तो वह कभी भूलते नहीं, ये अलग बात है कि वो कुछ बोले ना, लेकिन याद रखते हैं, हर चीज को याद रखते हैं। तो ये इनकी छोटी सी जर्नी है केस में। तो इसके बाद इनको मैंने मेडिसिन दिया था, एल एम पोटेंसी में ही दिया था, 0/1 months डेली दिया था। तो 21/7/11 को मेरे पास आए थे, 15 दिन के बाद मैंने बुलाया, तो 22/11 को मेरे पास आए, एकदम टाइम से आए, कि हैवीनेस इन हेड आफ्टर ईटिंग एंड ऑन गोइंग टू स्लीप इन द डे टाइम, शोल्डर पेन बेटर, 0/2 रिपीट किया मैंने, 20/1/22 को मेरे पास आए, बोले कि कोई शोल्डर पेन नहीं है, बस दिस वॉज द केस, केस ही खत्म, 2 बार में ही कंप्लीट हो गया था। तो अब इन दोनों को जोड़ के क्या मेडिसिन हो सकती है, थोड़ा सा डिस्कस करेंगे।
यस गाइस नॉट इल, अभी तो बहुत इजी हो गया गाइस। हेलो हेलो, हाँ गुड आफ्टर गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग सर, ये ट्राइटिकम बल्गारिकम है सर, क्यों? दोनों केस, क्योंकि सर ये सोसिबिलिटी में भी है, फिर वल्नरेबिलिटीज में भी है और केयर्स में भी है, तो फिर ये मुझे ट्राइटिकम बल्गारिकम ज्यादा लग रहा है सर। अच्छा, और सेकंड ऑप्शन क्या हो जाए? तो सेकंड ऑप्शन मेरे में सर वो आ रहा है, क्या नाम है, वेनिला आ रही है सर। वेनिला आ रही है, हाँ, क्योंकि जो पहले वाले केस में भी मेरे को बिल नहीं लग रही थी, क्योंकि वो नेग्लेक्टेड फीलिंग वो सारी उसके पास अलोन वाली फीलिंग है, और दूसरा मैंने रूपित क्या लिया था, एक मिनट सर मुझे देखना पड़ेगा, एक हेल्पलेसनेस भी थी पहले वाले केस में और एक क्लिनिलेस मनिया फोर, तो उसमें भी टाइटिकम वल्गारिकम आ रही थी साथ में पहले, दोनों में भी। ठीक है, क्या नाम डॉक्टर आपका? सर मेरा नाम लोकेश सैनी है सर। डॉक्टर? डॉक्टर लोकेश सैनी सर, LOK लोकेश सैनी। अच्छा, ठीक है, और कोई? सर ये इंडिपेंडेंट है, हाँ? He wants to be independent, doesn't want to be dependent by any way on anyone. ये जो रूल वाला है ना, उसका नहीं समझ रहा है रूब्रिक क्या लेना चाहिए, एक बार उन्होंने तय किया ऐसा ही करना है तो वैसे ही करेंगे, वो नहीं समझ रहा है क्या रूब्रिक लेना चाहिए। चलो ठीक है, देखते हैं बाद में। और तो आपको क्या मेडिसिन लग रहा है? डॉली का लैपटॉप बंद है। अच्छा अच्छा ठीक है, डॉली बोल रही है ना? डॉली, हाँ सर, बट मोबाइल से, मोबाइल की रेपेटरी में देख रही हूँ, प्रीटिकम आ रहा है, बट अभी मुझे और रूब्रिक्स, एक तो बिगेट चिल्ड्रन है फर्स्ट केस में, शी वांट्स चाइल्ड ऑफर, एक ऐसा लग रहा है, और एक अकेलापन लग रहा है, इतना समझ में आ रहा है, बट सेकेंड केस में वो जो उसका जो व्यवहार है उसका रूब्रिक नहीं समझ रहा है मुझे क्या लेना चाहिए। अच्छा चलो, वो मैंने एक तरह से ऑनेस्ट पर्सन है और जो करना है वो करना है, जो है भाई सीधे सीधे बोल देता है ना, वो भाई नहीं लेना है तो नहीं लेना, वो स्टिक करता है। वहां पर उसकी एक फॉर्मनेस दिखाई पड़ती है, हालांकि फॉर्मनेस रूब्रिक में एडिशन नहीं है, एंड ये ट्रिप्टिकम वल्गारिस ही है, दोनों केस ट्रिप्टिकम के हैं। तो इस केस में थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन कर देता हूँ, पहला वाला केस बहुत ईजी था, इसमें थोड़ा समझने की बात है जो ट्रिप्टिकम को काफी आप लोगों को क्लियर भी करेगी। तो पहले वाले केस में सबसे बड़े उन्होंने जो है एक ये इम्प्रेशनेबल बंदा है, जो ये एकल महाराज से मिले तो उनके जो कार्यों से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने अपने को समर्पित कर दिया और उसके काम में लग गए, उनके प्रचार प्रसार में लग गए और काफी डोनेशन वगैरह भी देने लगे उसमें। तो इनका एक नेचर था कि संस्था में कुछ भी हो जाए, संस्था का जो पैसा है उसमें भले जो खर्चा हो रहा उसमें से इनके जेब से चला जाए, संस्था का एक पैसा भी नहीं रखते। तो ही इज वेरी ऑनेस्ट, एक रूब्रिक देखिए ऑनेस्ट। ठीक है, एंड डेफिनेटली इंडिपेंडेंट तो है ये, वो अपना काम खुद कर लेते हैं, इवन सब्जियां भी काट देते हैं, इस उम्र में सब्जी काट के कौन रखता है। तो सबसे बड़ी बात है ना, उनको मालूम है कि भाई वाइफ की तकलीफ है और वो ये काम करने में उसको तकलीफ होगी, राइट? तो उसकी जो भावना है ना, उसकी जो तकलीफ है उसको भी वो महसूस कर सकते हैं और इसलिए वो काम वाम करके चले जाते हैं ताकि उसको तकलीफ ना हो। दूसरी बात है कि लोगों की भावनाओं जो है, जो दलित हैं उनके साथ जैसा व्यवहार होता है, समाज में जिस तरह से उनको ट्रीट किया जाता है, ये भी उनको बहुत पीड़ित करता है। तो हमारे पास एक रूब्रिक है, अवेयरनेस हाइटेंड थॉट्स एंड फीलिंग्स ऑफ इम्प्रेशनेबल और हॉरिबल थिंग्स अफेक्ट्स आर प्रोफाउंडली, यहां भी रहेगा,
दूसरी रुपए का फाइट वांट्स टू, वो बीमारी में जैसे मान लो उनको कंधे में दर्द है, दर्द होने के बावजूद वो अपना काम खुद करते हैं और प्लस लोगों के लिए भी लड़ना है, जो लोग समाज में काफी गिरे हुए हैं, काफी अच्छे कंडीशन में नहीं है, उनके लिए भी काम करना है। देयर इज ऑल्सो अ फाइट चेंज डिजायर फॉर लाइफ, वो उनकी लाइफ को बदलने के लिए कार्य कर रहे हैं, चाहते हैं कि उनके जीवन में बदलाव आए। एंड कंटेंट जेनरस हैं, ऑनेस्ट हैं, सोशियबिलिटी, ट्रूथ टेलिंग प्लेन, ऑब्जेक्टिव रीजनेबल, प्रोटेस्टिंग वेल्स पास डिसएग्रीबल ऑफरेंसेस ऑन इमोशंस प्रीडोमिनेटेड बाय इंटेलेक्ट एंड सिंपैथेटिक एनिमल टुवर्ड्स एंड रिफ्यूजिंग हेल्प। बच्चे बोलते हैं कि हम लोग कर देते हैं या काम करने वाले कर देते, नहीं, हेल्प नहीं लेना, उनको खुद ही करना है। तो इन सब कार्यों के पीछे टिटिक का मकसद क्या होता है? उसका मकसद होता है कि लोगों से एक अच्छी ओपिनियन उसको मिले, लोग उसे रेस्पेक्ट करें, और उसे कुछ नहीं चाहिए। तो यह क्लियर हो गया? यस सर। यहां किसी को कुछ पूछना है? सर किस इससे एलिमेंट्स आते हैं ट्रिटिकम को, एलिमेंट्स कैसे आते हैं? वो बताएंगे अभी, तो अभी शुरू करते हैं। ट्रिटिकम को थोड़ा समझते हैं, इसकी पर्सनैलिटी को समझते हैं। तो ट्रिटिकम वल्गैरिस इज अ वेरी सेंसिटिव पर्सन हु गेट डिसअपॉइंटेड इजीली, दे वांट लव एंड अफेक्शन इन हर लाइफ एंड कैनॉट बियर टू बी स्कॉर्न्ड और बींग डोमिनेटेड और बींग रिजेक्टेड। कोई रिजेक्ट कर दे, कोई कुछ बोल दे उनको, कोई उनके सम्मान को ठेस पहुंचा, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। यहां से उसकी एलिमेंट शुरू होती है। They are very much attached to the loved ones and suffer from the anxiety for them. उनके लिए वो सफर करते हैं, इनको अपने लिए कुछ नहीं करना है, अपने लिए नहीं रखना है, desires nothing for, asking nothing for. उनको दूसरों की चिंता ज्यादा होती है, विशेषकर उन लोगों की चिंता जो समाज में जिनको जानवरों की तरह ट्रीट किया जाता है। So they are very sympathetic towards the animals. फिर इसका उल्टा भी मिलेगा हमें, will desire to animals, वहां भी है। दे वॉन्ट, तो हमारे पास जो रूब्रिक है, एलिमेंट्स फ्रॉम डिसअपॉइंटमेंट, एलिमेंट्स फ्रॉम रिजेक्टेड बींग, एलिमेंट्स फ्रॉम मॉर्टिफिकेशन, एलिमेंट्स फ्रॉम स्कॉर्न्ड बींग, एलिमेंट्स फ्रॉम डोमिनेशन, एंग्जाइटी अदर्स फॉर लव्ड पर्सन, एंग्जाइटी फ्यूचर अबाउट, एंग्जाइटी कॉन्साइंस एंग्जाइटी ऑफ। दे वॉन्ट टू मेंटेन द लव एंड अफेक्शन बिटवीन द फैमिली मेंबर्स, want a good environment, and for that even if he has to sacrifice his own wish and his own desire they do, but wo bhi kar dete hain, chalo meri ichha hai, bete ne kaha ki nahi papa is hisab se banna chahiye, ab unka alag concept hai, achhi kehte hain ki hisab se ban jaye, koi baat nahi, wo adjust kar lete hain। He is very careful for the feeling of loved ones, and in return just want to be recognized as a very good person, a very caring person for the family. Suffer from tension when harmony in the family is disturbed, and there are hot discussions between the family members. So normally is tarah ki situation hai, jab batwara hota hai, sibling ka batwara hota hai, to kya hota hai? Usually aapas mein bahut zyada jhagde hote hain, quarreling hoti hai, isko quarreling pasand nahi. उससे भी इसको प्रॉब्लम होती है। इसको शांत माहौल, अच्छा माहौल ज्यादा पसंद है, ब्यूटीफुल माहौल ज्यादा अच्छा लगता है, जहाँ खूबसूरती हो, अच्छे व्यवहार हो। तो हमारे पास रूब्रिक है एंजाइटी वेदर, स्टॉर्मी वेदर ड्यूरिंग, आस्किंग नथिंग फॉर, अवेयरनेस हाइटेंड थॉट्स एंड फीलिंग्स ऑफ, ब्यूटीफुल थिंग्स यर्निंग फॉर, केयरेस्ट बींग डिजायर टू कैरी, डिजायर टू बी कैरीड, लेट डाउन विल नॉट बी। उन्होंने क्या कहा एकल महाराज से, महाराज आप मुझे अपने पास रखना, कभी अपने चरणों से मुझे दूर मत करना।
वो कैरी होना चाहता है कॉन्स्टेंटली, ताकि ये कैरी होने से क्या है कि सबसे बड़ी बात है कि इसको एक बूस्टअप मिलता है कुछ भी करने के लिए, एक भरोसा मिलता है. एंड यील्डिंग डिस्पोजिशन कंप्लाई टू विशेस ऑफ अदर्स, ये टिटिकम की जान है. ये प्राय हर टिटिकम केस में कहीं ना कहीं जुड़ेगा. तो टिटिकम वल्गरिस इज बेसिकली वेरी मच सोशल एंड वांट टू स्टैंड फॉर फाइट फॉर द पीपल हु आर बैकवर्ड and treated by the society like an animals and not given their due respect. So, aise logo ke liye khada hota hai jo samaj mein bahut pichhde hue hain, jinko dabaya ja raha hai, jinka shoshan ho raha hai, uske liye titikam khada hota hai. And they want to bring the changes in their life, unke jeevan ko badalna chahta hai. वो जैसे सिचुएशन में रहते हैं वहां से अपलिफ्ट करना चाहता है, उन्हें ऊंचाइयों पर ले जाना चाहता है, ये उसका एक मकसद होता है. दे वांट टू गिव देम स्टेटस इन द सोसाइटी एंड दे बिकम इमोशनली एंड मेंटली ग्रेटली अफेक्टेड बाय देयर पेनफुल कंडीशंस. उनकी दयनीय दशा पर उसको बहुत दुख होता है, बहुत तकलीफ होती है. दे आर सो मच इंप्रेशनेबल, वो चीजें उसको द्रवित कर जाती, और इसके बदले उसे कुछ नहीं चाहिए बस, लेकिन कुछ तो चाहिए ना, उसे एक प्रशंसा चाहिए, एक अप्रिशिएशन चाहिए लोगों से. तो चेंज डिजायर फॉर लाइफ इन हॉरिबल थिंग्स सैड स्टोरीज अफेक्ट्स हर प्रोफाउंडली मेंटल एंड इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेस. सिंपैथेटिक एनिमल टुवर्ड्स, लॉन्गिंग फॉर गुड ओपिनियन फ्रॉम अदर्स एंड इंप्रेशनेबल. बट एज द टाइम पासिस, होता क्या है कि कोई भी संस्था जब शुरू करते हैं तो उसमें बहुत अच्छे लोग जुड़े होते हैं. जैसे जैसे संस्था आगे बढ़ते जाती है बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, उसमें अच्छे बुरे हर तरह के लोग होते हैं. और उसके बाद जहां वो थोड़ा सा लगता है कि हाँ पावर है, पोजिशन है, तो उसमें कुछ ऐसे लोग आना चाहते हैं जिनको समाज सेवा से ज्यादा अपने पावर को दिखाना है. पावर के लिए कुछ लोग आगे आ जाते हैं जिनको समाज सेवा से लेना देना. तो इसमें इस तरह के लोग जो है वो दूर हो जाते हैं, छट जाते हैं. तो अब क्या होगा, जो रियल हीरो है वो सीन के बिहाइंड में हो गया ना. तो एज अ टाइम पासेस न्यू वॉलंटियर्स कम्स इनटू द सीन एंड ऑफन इट हैपेंस द रियल हीरो गोज बिहाइंड द कर्टन. इवन एट होम एज द फादर बिकम ओल्डर, मोस्टली दे आर नेग्लेक्टेड बाय द चिल्ड्रन फॉर होम ही हैड सैक्रिफाइस्ड हिज ओन नीड. उसने अपनी जरूरतों को खत्म कर दिया, अपनी जरूरतों को मार दिया, अपने विशेष को मार दिया, और उसने बच्चे की इच्छा पूरी की, अपने फैमिली की इच्छा पूरी. दे शुड से आई कैनॉट. अब उसके बाद क्या हो रहा है, वही बच्चे जब बड़े हो गए, जिस बाप ने सबको पाला बोले कि नहीं आपका तो झूठ मूठ का खर्चा है, खाली बीमारी में खर्चा होता रहता है, एक्सपेंस थोड़ा कम करो. अब क्या होगा, बाप का चश्मा टूट गया, अब बनाने के बोलेगा तो क्या होगा, बेटा फिर से कुछ बोलेगा, वो चुप रह जाते हैं. ऐसा लगता है कि अब उनका कोई नहीं, वो एकदम अकेलापन महसूस करते हैं. तो छोटी छोटी जरूरत की चीजों को भी वो नजरअंदाज करते हैं, ऐसा लगता है जैसे उनका तो कोई नहीं. तो इरिटेबिलिटी अलोन विशेस टू बी अलोन. अब ऐसे कंडीशन में उनको लगता है कि मैं अकेला ही अच्छा, जबकि टिटिकम को कंपनी पसंद है, कंपनी डिजायर फॉर, और उस कंपनी जब उसके बैक में होता है तो उसे ताकत मिलती है कुछ अच्छा करने. अभी लेकिन इसे खालीपन महसूस हो रहा है, डेल्यूजन एम्प्टीनेस ऑफ डिजायर, नथिंग डिजायर, आस्किंग नथिंग फॉर. अब जरूरत की चीजें भी होती है तो पूछता भी है, कुछ चाहिए तो बोलता है नहीं कुछ, बिकॉज डेल्यूजन डेड चाइल्ड वॉज डेड हर. बड़े होने के बाद जब बाप बूढ़ा हो जाता है तो उसके देखभाल कौन करता है, बच्चे करते हैं. जब बच्चे नहीं रहे तो देखभाल करने वाला कोई नहीं रहता, और उसकी देखभाल करना, बच्चे होते हुए भी देखभाल करने वाला यदि कोई नहीं है तो क्या हुआ, उसके लिए वो बच्चे डेड हो गए, राइट. सो नाउ वह अपने घर से विमुख होना शुरू होता है, अपने लोगों से उसका जुड़ाव कमना शुरू होता है. सो ही बिकम डिटैच्ड.
डिसकंटेंटेड रिजर्व डिस्प्लेजर, डिसकंटेंटेड है लेकिन डिस्प्लेजर को रिजर्व रखता है, बाहर नहीं निकालता है. डेल्यूजन नेग्लेक्टेड बींग एंड इमोशंस प्रीडोमिनेटेड बाय इंटेलेक्ट. उसको मालूम है कि यदि हमको ज्यादा कुछ बोलेंगे तो ये हमें घर से बाहर कर देगा. तो भलाई इसी में है कि चुप रहो, कुछ न मत बोलो. सो बींग अलोन इन द कॉर्नर ऑफ ए हाउस ही कीप्स ऑन ड्वेलिंग ऑन हिज चाइल्डहुड मेमोरीज. रिमेंबर द ग्रेसफुल डेज वेन ही वॉज फ्री ऑफ वरीज. जब कोई टेंशन नहीं था, कोई चिंता नहीं थी, खूब मस्ती में चलते थे, है ना. बचपन में क्या होता है, खेलना खाना कूदना, जो टेंशन बाप लेता है. तो इनको कोई टेंशन नहीं था, उस दिनों को याद करता है, बचपन के दिनों को वो याद करता है. ये खाली बैठा बैठा और क्या करेगा, दिनों की याद नहीं समय करता है. ये बहुत नेचुरल भी है कि रिमेंबर द ग्रेसफुल डेज वेन ही वॉज फ्री फ्रॉम द वरीज एंड टेंशन. There was cooperation and love and affection between everyone, and gradually he becomes estranged from his family, from his children because of their behavior. वो धीरे-धीरे मुंह मोड़ने लगता है, उनसे दूर जाने लगता है. When he see others of her colleagues enjoying their life, he feels jealous. उनको दूसरे के भाग्य पे जलन होती है, उसको कि देखो एक उसको देखो, उसका भाग्य देखो, उसके बच्चे उसे सर पे बिठा के रखते हैं, उसके जरूरत से भी ज्यादा उसका ख्याल रखते हैं. अब एक मेरे बच्चे को देखो, जरूरत की चीजें भी मुझे लाकर नहीं देते. तो हमारे पास जो रूब्रिक्स हैं, dwells childhood on his, dwells happy moments of the past, estranged family from his, estranged friends and relatives from, for second feeling beloved by his parents, wife, friends, feeling of not being beloved, and envy, happy seeing other people. तो ये बहुत छोटी सी जर्नी है ट्रिटिकम की, इसके बहुत सारे सेट्स हैं. प्रैक्टिकली मुझे ये सल्फर के बहुत करीब लगा है. बहुत बार सल्फर बहुत पास पास से गुजरता है, वैनिला बहुत पास से गुजरती है. सो इट इज ऑल अबाउट द ट्रिटिकम वल्गरिस फ्रॉम माई साइड. And if you have any questions, you may ask. समय बहुत कम है मेरे पास आज. Hello. Sir, मेरा एक call है. मैं आज रूम में कंपाउंडर फिर गायब है. सुबह भी गायब था, अभी भी गायब. Hello. So I have to go. हाँ सर, मेरा एक क्वेश्चन है सर. हाँ सर. हेलो सर. हाँ हेलो. सर अभी आपने बताया था इमोशंस प्रीडोमिनेटेड बाय इंटेलेक्ट. इंटेलेक्ट. यस सर. तो इसमें आपने बताया था कि वो चुप रहता है ये सोच के कि भाई मुझे बाहर निकाल देंगे, है ना सर. तो रिकॉग्नाइज द रियलिटी वाले भी तो सर ऐसे ही करते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है सिचुएशन बिगड़ सकती है, तो वो उस सिचुएशन को नहीं बिगाड़ते, वो चुप रह जाता है. वो अपने इमोशन पर काबू करता है, बोलने का मन करता है, लेकिन कई कारण से हो सकता है. टिकम का जो मैंने देखा है कई केस में, घर का माहौल खराब ना, यहाँ पॉपुलस के बहुत करीब लगेगा. लेकिन कॉकुलस में क्या होता है ना कि वो दूसरी चीजों को पहले बोलता है, जब सिचुएशन देखता है कि बोल के फायदा नहीं है, इसके कारण से कॉकुलस चुप होता है. और ट्रिटिकम सिचुएशन खराब हो जाएगी, माहौल और खराब हो जाएगा. वो स्टॉर्मी वेदर नहीं चाहता, घर में लड़ाई झगड़े नहीं चाहता, इस कारण से ट्रिटिकम चुप रहता है, इमोशन पर काबू रखता है. क्लियर. ओके सर, थैंक यू सर. हेलो. हाँ हेलो सर. पोडोफाइलम से कैसे इसको डीडी करेंगे? पोडोफाइलम में कौन सा सिम्टम से बताइए सर? जैसे हार्मोनल डिजायर है उसमें, और वो भी चीजों को जब उसको लगता है कि कुछ होने वाला नहीं है तो वो उनको एक्सेप्ट कर लेता है, तो ट्रैंक्विलिटी में वो आ जाता है. हां, ट्रैंक्विलिटी रिकंसाइल टू फेट में चला जाता है ना. नहीं सर, मगर वो हार्मोनल डिजायर में है ना, वो चाहता है कि आसपास का माहौल भी अच्छा बना रहे, प्लस सोशलिटी में भी है वो. हां सोशलिटी, लेकिन ट्रिटिकम जो है बहुत ज्यादा ऑनेस्ट नहीं होता. पोडोफाइलम का क्या है ना कि वो उसके घर में पंगा है, घर में उसकी मैच नहीं हो रही लोगों से, तो वो बाहर अपने सोसाइटी को ज्यादा खोजता है, घर से ज्यादा बाहर अपने रिलेशन को बहुत ज्यादा अच्छा रखता है, ताकि वो लोगों में वो अपनी खुशियां ढूंढता है, उन लोगों के लिए काम करता है. और पोडोफाइलम ऑनेस्ट में नहीं है. क्लीननेस मैनिया में भी पोडोफाइलम नहीं मिलेगा, जबकि ट्रिटिकम को साफ सफाई बहुत ज्यादा पसंद है. और एक जो रूब्रिक है बहुत ज्यादा जो क्लोज जाता है आपको, इसको जब गुस्सा आता है ना, यदि किसी को कुछ बोल भी दिया ट्रिटिकम,
तो उसके बाद उसे रिपेंट बहुत होता है कि बेकार बोला, नहीं बोलना चाहिए, जो सल्फर के बहुत करीब हो जाता है। एक बार उद्वेग देखे एंगर अल्टरनेटिंग विद रिपेंट स्पीक, तो यहां से हम इसके डिफरेंस कर सकते हैं। वह आपको कोडो नहीं मिलेगी सर। तो फिर सर ऑनेस्ट को सर सोलमैन से कैसे डीडी करेंगे, क्योंकि उसमें भी एक डिग्निफाइड करेक्टर होता है सोलेम। जी सर, उसका मीनिंग क्या होता है बताइए आप सर। डिग्निफाइड करेक्टर, हाँ डिग्निफाइड है, तो डिग्निफाइड और ऑनेस्ट को कैसे आप मैच कर रहे हैं? सर ऑनेस्ट भी तो, ऑनेस्ट का मतलब एक लॉयल पर्सन, ईमानदार। ऑनेस्ट का मतलब कोई बेईमानी नहीं करना, मुझे बेईमानी नहीं करनी है। लॉयल अलग चीज है, वो रिलेशनशिप में लॉयलशिप ज्यादा होती है, उसमें फिर अलग मेडिसिन है। और सोलेम में क्या होता है ना कि ये डिग्निफाइड है उसके मैनर में और कैरेक्टर में। वो कोई भी काम जब करता है तो बहुत तरीके से सलीके से करना, दिस इज सोलेम। ओके सर। और लियाकत दादा इसमें और ज्यादा अच्छा से एलोबरेट कर सकते हैं। सर को थोड़ा इमरजेंसी पेशेंट आ गए तो सर। हाँ ठीक है, वो बाद में कर देंगे ग्रुप में। और कोई क्वेश्चन है, कहीं डाउट्स है सर? एक और रूब्रिक है, यर्निंग फॉर ब्यूटीफुल थिंग्स प्रैक्टिकम में। हाँ ब्यूटीफुल थिंग्स यर्निंग फॉर, हाँ इसमें क्या दिक्कत है बताइए। नहीं दिक्कत नहीं, जस्ट एक्सप्लेन द रूब्रिक और कुछ नहीं। ब्यूटीफुल थिंग्स मतलब क्या? हाँ ब्यूटीफुल थिंग में कुछ भी हो सकता है ना, एक अच्छा माहौल ब्यूटीफुल हो सकता है, एक अच्छा काम करने के लिए जो है वो उसमें एक अच्छी अच्छाई जो है, जैसे ये जो कर रहे हैं ना स्पेस में जो था, तो उसको उसके लिए ब्यूटीफुल थिंग्स क्या था? वो दलितों को जो है या जो समाज में बहुत सताए गए लोग हैं, शोषित लोग हैं, उनके लाइफ को अच्छा बनाना, उनके लाइफ में ब्यूटी को लौटाना, उनके लाइफ में खुशबू लौटाना, उसके लिए ब्यूटीफुल थिंग्स वही था। तो अलग अलग पर्सन के अलग हो सकता है, समय के हिसाब से मेटाफोरिकली चीजें बदल सकती हैं। तो कोई फिक्स कुछ भी नहीं रहेगा, ऐसा नहीं खाली हमको बहुत खूबसूरत दिखने में कोई चीज अच्छी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। सबके लिए खूबसूरती के मायने अलग अलग, तो ये पर्सन टू पर्सन वैरी करता है, केस टू केस वैरी करेगा। ओके सर। वाइंड अप करें सर, पहले केस में रूब्रिक क्या लिया था आपने? अच्छा पहले केस का रूब्रिक बताना, बहुत सिंपल था, डॉक्टर डॉली ने बता दिया। डॉली बता दो क्या क्या लिया था सर। एक तो बिगेट चिल्ड्रन था, क्लीनलीनेस मेनिया, टाइडीनेस था, डिल्यूजन एलोन था, और डेथ ऑफ चाइल्ड। हाँ डेथ ऑफ चाइल्ड, हाँ बराबर। हाँ बहुत सिंपल केस था, वो सिंपल केस मैंने इसलिए बोला कि लोग शायद मेडिसिन तक आसानी से पहुंच जाएंगे, और पहुंच भी गए काफी लोग, बहुत सही गए, टिक्टिकम और वेनिला के करीब करीब पहुंचे। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ यूनाइटेड माइंड, यहाँ सारे केसेस जो है क्रैक हो जाते हैं। नमस्कार डॉक्टर वांसी, आपका बर्थडे गया ना कल, बिलेटेड हैप्पी बर्थडे। थैंक यू सर, 14 को था। 14 को था, यस। ओके सर, अभी किसी को कोई क्वेरी नहीं है ना? सर ट्रीटीकम को नहीं भूलेंगे, अभी ट्रीटीकम ज्यादा से ज्यादा यूज होगा, और बहुत अच्छी जर्नी आपकी। सो थैंक यू ऑन बिहाफ ऑफ इग्नाइटेड माइंड्स बाय पीएचएफ। Thank you everyone for joining. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir.